हेलो एवरीवन, आज मैं आपको एक सिरप के बारे में बताने वाली हूँ। इस सिरप का नाम है ऑस्टियोफॉर्ट सिरप। सबसे पहले मैं आपको सिरप दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही इफेक्टिव सिरप है ये। इस सिरप को आप कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले आप इस सिरप को आपको ऑस्टियोपोरोसिस है, ऑस्टियोपोरोसिस की कंडीशन में जो पुरानी हड्डी रहती है वो धीरे धीरे करके डिस्ट्रॉय होने लगती है, खोखली होने लगती है और नई हड्डियों का निर्माण नहीं होता है ऑस्टियोपोरोसिस में। तो इस कंडीशन में आप इस ड्रॉप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। ये आपकी नई हड्डियों का निर्माण करने में हेल्प करेगा। आपकी जो पुरानी हड्डी है वो खोखली हो रही है तो उसको भी धीरे धीरे करके मजबूत बनाने में हेल्प करेगा। इस बीमारी में हड्डी बहुत जल्दी फ्रैक्चर हो जाती है क्योंकि हड्डी बहुत ज्यादा वीक हो जाती है, अंदर से खोखली हो जाती है। जिनको ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम है ऐसे पेशेंट बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं अपनी इस बीमारी को लेके। जिनको ऑस्टियोपोरोसिस है तो ऐसे पेशेंट चलने में भी बहुत ज्यादा घबराते हैं, बहुत ज्यादा सोचते हैं कि अगर मैं जाऊंगा तो मैं सही से चल पाऊंगा कि नहीं चल पाऊंगा, अगर गलती से मैं गिर गया कहीं मुझे फ्रैक्चर ना हो जाए। हड्डी को मजबूत बनाने के लिए इस दवा का उपयोग बिल्कुल आप कर सकते हैं। आपको गठिया हो गया है तो गठिया के केस में आपकी उंगलियां बहुत ज्यादा मुड़ जाती हैं, चाहे आपकी हाथ की उंगली हो या पैर की उंगली हो। उंगलियों में बहुत ज्यादा सूजन आने लगती है, दर्द होने लगता है और ये दर्द आपको लगातार बना रहता है। आप अपनी उंगली सही से मोड़ नहीं पाते हैं, आप चल सही से नहीं पाते हैं, कोई काम सही से नहीं कर पाते हैं। तो इस कंडीशन में भी आप इस ड्रॉप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव ड्रॉप है ये। आपकी गर्दन की पीछे की हड्डी बहुत ज्यादा वीक है, कमजोर है, आपकी गर्दन की हड्डी में, आपकी कमर की हड्डी में गैप आ गया है और वहाँ की आपकी नसें दब रही हैं, सूजन आ गई है, बहुत ज्यादा दर्द रहता है। इस कंडीशन में आप इस सिरप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव सिरप है ये। आपकी हड्डियां बहुत ज्यादा कमजोर हैं, आपको रिकेट्स डिसीज हो गई है जिससे आप सही से चल नहीं पा रहे हैं, बहुत ज्यादा वीक रहते हैं, तो इस कंडीशन में भी आप इस सिरप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। कुछ ऐसे पेशेंट रहते हैं जिनकी हड्डियां बहुत ज्यादा कमजोर रहती हैं, बचपन से ही कैल्शियम की टैबलेट खाते हैं, तो इस कंडीशन में भी आप इस सिरप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। 35 साल के बाद आपकी हड्डियों में धीरे धीरे करके कमी आने लगती है कैल्शियम की, तो इस कंडीशन में भी आप इस सिरप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। तो कोई हड्डियों की बीमारी ना हो तो बिल्कुल आप इस सिरप को यूज कर सकते हैं। आपके घुटने से ये बहुत ज्यादा कट कट की आवाज आती है, आपको चलने में दिक्कत होती है, आप थोड़ा सा चलते हैं आपको घुटने में दर्द होने लगता है। आपके घुटनों का दर्द काफी पुराना है और आवाज भी आपको कई सालों से आ रही है। आपके घुटने में सूजन और दर्द हमेशा बना रहता है, तो इस कंडीशन में भी आप इस सिरप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव सिरप है। प्रेगनेंसी के दौरान अधिकतर महिलाओं को कमर में दर्द होने लगता है, घुटनों में दर्द होने लगता है, बहुत ज्यादा सूजन आने लगती है, कैल्शियम की कमी होने लगती है, तो इस कंडीशन में भी आप इस सिरप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। इस सिरप का कोई साइड इफेक्ट आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। एक होम्योपैथिक सिरप है। आपने बहुत सारे पेशेंट के दांत में देखा होगा कि होल हो गया है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण और आपके दांत भी धीरे धीरे करके गिर रहे हैं, तो आपके दांतों में दर्द रहता है और ये दांतों का दर्द आपको असहनीय रहता है, बिल्कुल बर्दाश्त से बाहर रहता है। आपके मसूड़ में सूजन आ गई है, मसूड़ों की सूजन के कारण आपका गाल में भी सूजन आ गई है, आप बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं, तो आप इस सिरप का उपयोग बिल्कुल कर सकते हैं। आप चर्म रोग से परेशान हैं, आपको स्किन की बीमारियां होती हैं, स्किन डिसीज होती है, तो इस कंडीशन में भी आप इस सिरप का बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको बता देती हूँ कि इस सिरप में कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन मिली हुई है। तो इस सिरप में फर्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन मिली हुई है कैलकेरिया फॉस, जो नेक्स्ट मिली हुई है कैलकेरिया फ्लोर मिली हुई है, कैलकेरिया ऑस्ट्रीरम मिली हुई है, जो नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें मिली हुई है कैलकेरिया हाइपो मिली हुई है, एंड नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें मिली हुई है अल्फा अल्फा, एंड नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें मिली हुई है इम्ब्लिका ऑफिसिनुलिस मिली हुई है, एंड नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें मिली हुई है विथेनिया मिली हुई है, एंड लास्ट होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें मिली हुई है सिम्फाइटम। ये सारे मेडिसिन के कॉम्बिनेशन से इस सिरप को तैयार किया गया है, तो बहुत ही अच्छा सिरप है, इसे बिल्कुल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सिरप आपको मिल जाएगा होम्योपैथी फार्मेसी में, नहीं तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। ये सिरप शुगर फ्री है। ऐसे पेशेंट जिनको शुगर है तो ऐसे पेशेंट भी इस सिरप को बिल्कुल यूज कर सकते हैं, मतलब सभी प्रकार के पेशेंट इस सिरप को यूज कर सकते हैं।
कोई साइड इफेक्ट बिल्कुल आपको नहीं मिलेगा। ये रेडिएंट कंपनी का है, बहुत ही इफेक्टिव सिरप है। आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।